ये जी करोला GLI का फ्यूल पंप है। तो इसको आज हम खोल के इसको चेक करेंगे कि इसके अंदर कैसा सिस्टम होता है जो फ्यूल को मकसद है कि टैंकी से उठा के इंजेक्टरों तक फुल प्रेशर देता है। तो इसको हम खोलेंगे आज, खोल के इसको चेक करेंगे। ये खुलता नहीं है, इसको हम वैसे कोई तार वगैरह से या किसी चीज़ से इसको खोल के इसको चेक करेंगे अंदर इसके क्या मसला है। इसके अंदर एक मोटर है और इसके अंदर एक गरारी है जो प्रेशर देती है, कैसे देती है और मकसद लीक कैसे होता है। ये फ्यूल पंप इसके अंदर मसला था कि ये प्रेशर छोड़ रहा था, मोटर ठीक थी, इसकी प्रेशर लीक था ना, इसकी एक जगह से प्रेशर लीक था। ठीक है, तो इसको खोल के चेक करेंगे फ्यूल पंप को, ये अंदर से कैसा है।